हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो स्वागत करते हैं अंश विश्वा आपका एक छोटे से प्यारे से वीडियो में। ओके, तो इस वीडियो को बनाने का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्पस है। रीजन ये है कि हमारा एक छोटा सा प्यारा सा नीट महल है जो कि आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा। अगर आप लोगों को नहीं पता तो एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन इसके बारे में दे देते हैं। हमारा जो नीट महल है उसमें काफी सारे नीट के स्टूडेंट्स, नीट एस्पिरेंट्स और इसके बाद जेई के एस्पिरेंट्स और फिर सी एस्पिरेंट्स, ये सारे लोग आते हैं। हम लोग साथ में ग्रुप में स्टडी करते हैं और हमारा एक शेड्यूल है, हमारा एक रूल है वहाँ पर कि सारे लोग सुबह उठ करके पहले फ्रेश होकर के वहाँ पे आएंगे। उसके बाद फिर अपने स्टडी सेशन को स्टार्ट करेंगे। दिन भर में 3 लेक्चर्स आते हैं, 3 लेक्चर्स को कंप्लीट करेंगे और उसके बाद फिर अपने नोट्स को कंप्लीट करेंगे, डीपीपी बनाएंगे। सारी चीज़ों को अरेंज किया हुआ है एक रूटीन। अगर वो आप नहीं जानते हो तो उस वीडियो को आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने आई बटन में लिंक दे दिया है। ओके, अब इसके अलावा हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो वहां पर हम लोग साथ में ग्रुप स्टडी करते हैं गूगल मीट पर, ठीक है। सारे लोग पढ़ रहे होते हैं वहां पर। अब एक प्रॉब्लम यहाँ पर आ रहा है, जैसे कि हमने कुछ पहले के वीडियो में, इस वाले वीडियो में आपको बताया था कि एक रूटीन हम लोग अपना बना रहे हैं और उस रूटीन में क्या है कि 7 बजे उठ करके आना है और फिर 7 बजे से 10:30 बजे तक एक सेशन चलेगा। लेकिन कुछ बच्चे अभी तक नहीं आ पाते, कुछ बच्चे 9 बजे, 9:30 बजे, 10:30 बजे के पहले 10 बजे अप्रॉक्स इस तरह से टाइम पर आते हैं। अब क्या होता है कि अब वो 10 बजे अगर पढ़ाई अपना शुरू किए हैं तो वो 10:30 बजे ब्रेक तो नहीं लेंगे, और अगर 10 बजे से वो पढ़ाई शुरू कर रहे हैं तो फिर अब 10:30 बजे मतलब ऐसा तो सोच के नहीं चल सकते ना कि चलो 10:30 बजे ब्रेक ले लेंगे, उसके बाद से फिर पढ़ाई शुरू करेंगे। फिर आधा घंटा तो बेकार की बर्बाद होगा ना। तो अब जो 10 बजे पढ़ने बैठे हैं ऑब्वियसली वो 10:30 बजे ब्रेक नहीं लेंगे, लेकिन बाकी लोग जो 7 बजे से पढ़ रहे हैं वो तो ब्रेक लेंगे ना 10:30 बजे। तो इसके लिए हम लोग के साथ में ये प्रॉब्लम आ जा रहा था कि जो लोग 10:30 बजे ब्रेक लिए हैं वो लोग बातें कर रहे हैं। अब जो लोग 9 बजे आए या फिर 9:30 बजे आए या फिर 10 बजे आए वो लोग अब डिस्टर्ब हो रहे हैं कि ये लोग बात कर रहे हैं, अब हम कैसे पढ़े। फिर उन लोगों को मीट छोड़ना पड़ता था या फिर कुछ टाइम के बाद फिर रिज्वाइन करना पड़ता था। इसके लिए एक सॉल्यूशन है, जैसे कि अगर हम लोग, मैं 7 बजे से बैठा हूँ और 10:30 बजे ब्रेक ले रहा हूँ, तो फिर मेरे साथ में कोई और बंदा भी होगा जिससे मैं बात कर रहा हूँ या फिर कुछ और या फिर कुछ डिस्कस कर रहा हूँ। उस टाइम में क्या करना है कि जो दूसरे लोग हैं जो 9 बजे या फिर 9:30 बजे आए हैं उन लोगों के साथ में प्रॉब्लम हो रहा था कि वो क्या करे उस टाइम पे। वो लोग क्या बात सुनेंगे या फिर अपना पढ़ाई करेंगे। तो ऑब्वियसली आप लोगों को पढ़ाई करना है, आप लोगों को म्यूट कर देना है। फोन पे तो म्यूट का ऑप्शन होता है जो कि ऊपर में एक स्पीकर का सिंबल होता है, उस पर आप दबाओगे तो फिर 3 ऑप्शंस आते हैं, उसमें म्यूट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा जिसमें कि जो बातें हो रही है वो आपको नहीं सुनाई देगा। म्यूट मतलब म्यूट तो माइक भी म्यूट होता है और एक स्पीकर म्यूट होता है, तो माइक म्यूट आपका इजीली हो जाएगा, ठीक है। जो माइक का ऑप्शन है उस पर आप दबा दोगे तो वो म्यूट हो जाएगा और अनम्यूट हो जाएगा। बट जो स्पीकर का ऑप्शन है, मतलब स्पीकर को जो म्यूट करना है, वो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है। तो फोन में तो फिर भी थोड़ा इजी पड़ता है, बट कंप्यूटर में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था। इसके रिगार्डिंग ये वाला वीडियो बना रहे हैं। तो चलिए ठीक है, हम लोग चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और फिर हम लोग आप लोगों को बताते हैं कि कैसे हम लोग इस प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हैं, यानी कि कैसे आपको स्पीकर को म्यूट करना है। ओके, तो यहाँ पे जैसे कि आप मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे देख सकते हो, यहाँ पे गूगल मीट सेशन खुला हुआ है और यहाँ पे काफी सारे लोग अभी पढ़ाई कर रहे हैं। अब अगर मैं माइक ऑन करके बोलना शुरू कर दूं तो सारे लोग डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो इसके लिए क्या करना है, या फिर दूसरे लोग बात कर रहे होंगे और फिर मेरे को कुछ काम होगा, उस टाइम पे हम डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो फिर ऐसे कंडीशन में या तो ये जो स्पीकर का सिंबल आप लोगों को दिख रहा है, ठीक है, इसको हमको ऐसे कर देना है, ये म्यूट हो जाएगा। सिंपल है, बट किसी किसी लैपटॉप में ये वाला सिंबल नहीं दिख रहा होता है। तो इस कंडीशन पे क्या करना है, यहाँ पर आप देख लो, यहाँ पर आपको एक लॉक का ऑप्शन आ रहा है, पेज इंफॉर्मेशन जो लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर एक लॉक का ऑप्शन आ रहा है। आपको ये सारे विंडो में मिल जाएगा, सारे टैब में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर एक कैमरा का ऑप्शन आ गया है, जो परमिशन होता है, जैसे फोन में हम लोग परमिशन दिए होते हैं उस तरह के यहाँ पे परमिशन का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर एक कैमरा का परमिशन हम दिए हुए हैं, फिर माइक्रोफोन का दिए हुए हैं, नोटिफिकेशन जो वहां पर से आएगा उसका परमिशन दिया हुआ है, साउंड का है। तो यहाँ पर आपको साउंड को ऑफ कर देना है, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पर हम माइक को ऑन कर लिए, ठीक है, बट अगर हम यहाँ पर से माइक्रोफोन को ऑफ कर देते हैं तो देखो यहाँ पर माइक्रोफोन भी ऑफ हो गया। अब यहाँ पर जब तक हम परमिशन नहीं देंगे ये माइक्रोफोन ऑन नहीं होगा। ओके, तो ये चीज है, ठीक है। तो यहाँ पर आप साउंड को ऑफ कर दोगे ना तो वहां पर से जो लोग बोल रहे होंगे वो साउंड नहीं आएगा, ठीक है। ये पूरा टैब ही म्यूट हो जाएगा। आप देख रहे हो कि आप जैसे ही ऑफ कर रहे हैं यहाँ पर भी ये भी ऑफ हो जा रहा है, और इसको ऑन कर रहे हैं ये नॉर्मल हो जा रहा है। तो इस तरीके से आप अपने इसको ऑफ कर सकते हो और इसके लिए आपको फायदा होगा कि कोई भी अगर वहां पर बात कर रहा होगा तो आप डिस्टर्ब नहीं होगे, आप अपना काम कर सकते हो। ओके, तो थैंक यू सो मच। आई थिंक ये वीडियो आपके लिए काफी फायदेमंद रहा होगा और आपको इससे काफी ज्यादा फायदा भी होगा। ओके, टाटा।